आज दिल्ली एवं आखपाख अंचल में मध्यम धरणर भूमिकंप अनुभूत होइछि। सकाळ प्राय 5:37 मध्य भूमिकंप होइथिला। भूमिकंप एते शक्तिशाली थिला जे कोठा गुड़िक थरी उठिथिला। लोक माने भयरे घर बाहर को बाहरी आसिथिले। पक्षी माने मध्य जोर शब्द करी एणे तेणे उड़ीबा को लागले। जातीय भूमिकंप केंद्र अनुसार रिक्टर स्केल रे भूमिकंपर तीव्रता 4.0 थिला। एहार केंद्रस्थल नुआ दिल्ली रे भूमि ठारू 5 किलोमीटर तले थिला। यह 28.59 डिग्री उत्तर अक्षांश एवं 77.16 डिग्री पूर्व दाग्रिमारे थिला। कम गभीरता एवं केंद्र दिल्ली रे थिबारु यह दिल्ली एनसीआर रे अधिक अनुभूत होइथिला। एबे वैज्ञानिक माने विश्वर गोटिए स्थान रे एक बड़ भूमिकंप हेबो बोली दाबी करथि। कुआ जाउछि जे एही विशाल भूमिकंप जोगु इस्तानबुल रे लक्ष लक्ष लोक मृत्यु हेबो। वैज्ञानिक माने आगामी दिन में एक बड़ भूमिकंप हेबो बोली दाबी करछन्ति। कुआ जाउछि जे विश्वर किछि स्थान रे एक बड़ भूमिकंप जोगु लक्ष लक्ष लोकंकर मृत्यु हेबो। अन्यपटे ग्रीस उपकूल रे गोटिए परे गोटिए भूमिकंप जोगु भयर वातावरण रहिछि। वैज्ञानिक माने ग्रीस रो सांटोरिनी द्वीप निकट रे मात्र 2 सप्ताह मध्य प्राय 8000 भूमिकंप चिन्हट करिसेंति। से ग्रीस रो सबठारु लोकप्रिय पर्यटन स्थल मध्यरु गोटिए सांटोरिनी रे जरुरीकालीन परिस्थिति घोषणा कर।